फ्लैट एसी है, इसका स्टोर में टेस्टिंग हो रहा है। कहाँ से लीकेज है, कहाँ से क्या है वो चेक हो रहा है। तो अभी इसको वैक्यूम किया जा रहा है। वैक्यूम होने के बाद इसमें गैस डालेंगे, गैस डाल के चेक करेंगे कूलिंग प्रॉपर बढ़िया कर रहा है कि नहीं। ये है एसी का रिमोट, जिससे काम करेगा। अभी वैक्यूम हो जाने के बाद जो है इसको एसी डाल के चेक करेंगे। ये है वैक्यूम पंप, इससे वैक्यूम हो रहा है। और आपको इधर मीटर दिखा देते हैं। तो देखिए मीटर भी अभी 0 पे है। तो जाली तो सही है, ख़राब नहीं है। इधर थोड़ा सा स्क्रैच हो गया है। ये जाम हो जाने के बाद भी जो है कूलिंग का थोड़ा प्रॉब्लम आ जाता है, कूलिंग सही नहीं करता है।